हेलो प्यारे व्यूअर्स, हस्ब साबिक नेचर एक्सप्लोरर HD पर आज एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। ये कैमल है, ऊंट है, रेगिस्तानी जाज भी इसे कहा जाता है। और ये देखें, ये बेचारा बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया है। तो इसकी वजह शायद आपको नज़र आ रही हो कि उसके दांत जो है ना, वो गिर गए, टूट गए किसी वजह से। तो जब ये दांतों से ही तो खुराक हासिल करता था, कांटे दरख्तों की शाखें वगैरह खाता था। तो उस वजह से ना ये अब वो दांत नहीं, शाखों पर इसकी ग्रिप कमज़ोर हो चुकी है। तो वो उतनी अच्छी तरह ये खा नहीं सकता। तो जिस वजह से ये आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो रहा है। वो इसके साथ वाला ऊँट देखें, इसका भाई है, बहन है, जो भी है, वो देखें वो माशाल्लाह कितना सेहतमंद है, हेल्थी है। और ये देखें, ये बेचारा, उसके खाने का अंदाज़ भी चेक कर लें और इसके खाने का अंदाज़ भी चेक कर लें तो इससे फ़र्क वाज़ेह हो जाएगा। ये इस बेचारे की हड्डियाँ पसलियाँ वगैरह नज़र आ रही हैं, बहुत वीक हो गया है। तो हमारे साथ रहिएगा, पूरी वीडियो आखिर तक देखें। बहुत अमेजिंग इंटरेस्टिंग वीडियो है। हम ये आपके लिए नेचर एक्सप्लोरर HD यूट्यूब चैनल और नेचर एक्सप्लोरर HD फेसबुक पेज पर ये वीडियो लगा रहे हैं, उर्दू डबिंग में, आपकी सहूलत के लिए, हमारे उर्दू व्यूअर्स के लिए। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। आपके फॉलो करने से आपकी या सब्सक्राइब करने से आपकी MB वगैरह नहीं कम होगी, बल्कि हमें मोटिवेशन मिलेगी, आपका नुकसान नहीं होगा उससे। तो काइंडली हमारे साथ रहिएगा। कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़। अल्लाह ने